बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं कुकिंग चैनल 786। आज मैं आपके लिए कंप्लीट फार्मूला लेकर आई हूँ खांसी, नज़ला, ज़ुकाम और बुखार के लिए। मतलब कि इस एक ड्रिंक से, इस एक कप को पीने से इंशाल्लाह आपको आराम मिलेगा और आप हैरान रह जाएंगे कि ये किस तरह जादुई तरीके से वर्क करता है। आपकी इस बीमारी को दूर करेगा। सिर्फ एक कप ये कहवा पिएंगे तो आज मेरी भी कुछ तबीयत ठीक नहीं है, इसलिए मैंने सोचा कि आपके साथ ये रेमेडी, ये कहवा शेयर करती हूँ। यहाँ पे मेरे पास है एक बड़े साइज़ का जिंजर। इसको आग पे रख के डायरेक्ट जला लेंगे। ठीक अच्छे तरीके से आपने इसको जलाना है। ये जो अपर लेयर है इसको अच्छी तरह से ब्लैक करना है। जब ये कम्प्लीटली तौर पर जल जाए फिर हम इसे एक अलहदा प्लेट में निकाल कर ठंडा कर लेंगे। अदरक आपका इम्यून सिस्टम जो होता है, क़ुव्वत मुदाफ़ियत, इसको बहुत ज़्यादा बूस्ट करता है। जितने भी आपकी बॉडी में वायरसेस होते हैं इनसे बचाता है और सांस लेने में जो इश्यूज़ होते हैं उनको भी ख़त्म करता है। ये बहुत आला चीज़ है, ये इंस्टेंट वर्क करता है। अब इसके बारीक बारीक स्लाइसेस काट लेंगे। इस वक्त मेरे किचन में अदरक की, जिंजर की बहुत अच्छी, बहुत शानदार, बहुत आला खुशबू आ रही है। उम्मीद है जब आप भी इसको अच्छी तरह से जलाकर ऐसे छीलेंगे तो आपके किचन में भी बहुत अच्छी खुशबू आएगी। अदरक का छिलका उतारने के बाद इसे हम बारीक बारीक स्लाइसिस में काट लेंगे ताकि जब हम कहवा बनाएं इसमें अदरक का पूरा जूस और इसके पूरे असरात शामिल हों। बना रही हूँ मैं यहाँ पे, इसमें मैं कप पानी शामिल करूँगी ताकि पक कर हमारा कहवा 2 कप रह जाए। 3 कप पानी शामिल करेंगे और इसे इतना पकाएंगे कि ये पककर 2 कप रह जाए। आप इसमें 2 लहसुन के जवे शामिल करेंगे, इनको हल्का सा कूट लेंगे। ये भी खांसी, नज़ला, ज़ुकाम और बुखार में बहुत अहम किरदार अदा करते हैं। लहसुन के जवे हल्का सा कूट कर डालेंगे। फिर हम इसमें शामिल करेंगे 4 लौंग। लौंग एक एंटीबैक्टीरियल एजेंट है। ये भी आपके गले और चेस्ट के में जो इन्फेक्शन होता है उसे दूर करता है, इनको किल करता है। ये मेडिसिन नहीं है लेकिन मेडिसिन से ज़्यादा जल्दी वर्क करता है। अब इसमें एक दालचीनी का टुकड़ा और 2 छोटी इलायची शामिल करेंगे। ये भी हमारे गले के लिए बहुत शानदार चीज़ है। और फिर जो हमने आपके सामने जिंजर, अदरक जलाया था इसको भी शामिल कर देंगे। इसको शामिल करेंगे और फिर हम इसमें एक और चीज़ शामिल करेंगे जो हम आपको आगे चल के बताते हैं। सर्दियों में ऐसी चीज़ें का यूज़ हमें करना चाहिए। ये हमारे नज़ला, ज़ुकाम और बुखार के लिए बहुत अच्छी है। यहाँ पे अब मैं शामिल करूँगी हल्दी, टर्मरिक पाउडर। अगर आपके पास साबुत हल्दी हो तो वो बेस्ट है, वो भी शामिल कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर शामिल किया है। ये भी हमारे नज़ला, ज़ुकाम और बुखार के लिए बहुत अच्छी चीज़ है। आगे चल के हम इसमें 2 चीज़ें और शामिल करेंगे जो हम गर्म पानी में शामिल नहीं कर सकते, इसलिए वो आगे चल के शामिल करेंगे। अब हमने इसमें 3 कप पानी शामिल किया था। हम इसे इतना पकाएंगे कि ये पक कर 2 कप रह जाए। सर्दियों में हमें ऐसी चीज़ें ज़रूर इस्तेमाल करनी चाहिए। ये सारी चीज़ें हम ऐसे साबुत ही डालेंगे, इनका पाउडर या इनको कूट कर या ग्राइंड करके हम इस्तेमाल नहीं करेंगे क्योंकि कहवे में ऐसी चीज़ें ही जाती हैं। इसमें 3 कप पानी यूज़ किया था। जब ये पक कर 2 कप रह जाएगा तो इन सारी चीज़ों के असरात पानी में, इन सारी चीज़ों का जूस
पानी में शामिल हो जाएगा। देखें यहाँ पे हमारा कहवा पक चुका है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा कहवा तैयार है। अब इसमें हम हाफ टी देर पकाया शहद शामिल करेंगे, हनी हाफ टी स्पून हनी शामिल करेंगे। इसमें जितनी भी चीज़ें शामिल की गई हैं सब पी लेंगे, बहुत फ़ायदेमंद है। आप इस कहवे को दिन में 2 टाइम ज़रूर पिएं, इंशाल्लाह इससे बहुत आराम मिलेगा। आपने बस इस बात का ख़ास ख्याल रखना है कि जो हमने 3 कप पानी शामिल किया था वो पककर 2 कप रह जाए। अगर आप 2 मग बना रहे हैं तो फिर आपने इस बात का ख़ास ख्याल रखना है कि ये कहवा पककर 1 मग रह जाए और इन सारी चीज़ों का असर कहवे में शामिल हो जाए। यहाँ आप 1 लेमन का जूस भी शामिल कर सकते हैं, हाफ टी स्पून, लेकिन मैंने ऐड नहीं किया। आप अगर चाहें तो ऑप्शनल है, आप ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने इस रेमेडी में जो चीज़ें यूज़ की हैं सब हमारे नज़ला, ज़ुकाम और खांसी के लिए बहुत अच्छी, बहुत शानदार चीज़ें हैं। मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें, इससे नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलेगा। दुआ